हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय किचन तड़का मार के विथ नीलू। आज की रेसिपी है कच्ची हल्दी का हलवा। यहाँ पे मैंने लिया है 250 ग्राम कच्ची वाली हल्दी। इसके छिलके को निकाल करके अच्छे से वॉश कर लें और वॉश करने के बाद इसके छोटे छोटे टुकड़े काट लें। हल्दी को छीलते समय ध्यान रखना है कि हाथ में इसके दाग जल्दी निकलेंगे नहीं, तो ग्लव्स या पॉलीथीन बांध लें। कट करने के बाद इसे मिक्सी जार में डाल करके इसका एक स्मूथ पेस्ट बना ले और जरूरत हो तो थोड़ा सा पानी भी ऐड कर ले। साथ ही लेनी है बादाम। जितना हल्दी है उसका हाफ हमें यहाँ पे बादाम चाहिए। तो हमने यहाँ पे 250 ग्राम हल्दी ली है, तो 125 ग्राम यहाँ पे मैंने लिया है बादाम। बादाम को भी मिक्सी जार में डाल करके इसके भी पाउडर बना ले। अब एक कढ़ाई को गरम करेंगे और उसमें डालना है देसी घी। घी लगभग 50 ग्राम डालें और जैसे घी मेल्ट हो जाए इसमें डालें पिसी हुई हल्दी और हल्दी को मीडियम फ्लेम पे तकरीबन 5 से 10 मिनट फ्राई करें। कच्ची हल्दी का हलवा सर्दी के मौसम में न सिर्फ शरीर को गर्माहट देती है बल्कि इम्यूनिटी को भी बढ़ाती है। तकरीबन 10 मिनट मीडियम फ्लेम पे भूनने के बाद हल्दी बहुत अच्छे से भून गई है और अब देख सकते हैं कि घी भी साइड से निकल रहा है, तो इसी टाइम फ्लेम को ऑफ कर लेंगे। अब हम सबसे पहले बादाम जो पीस करके रखा था, पाउडर बना के रखा था, उसका सबसे पहले मेजर करेंगे और ये मेजरमेंट के अकॉर्डिंग देखें तो ये 1 कप है। तो जितना बादाम का पाउडर है उतना ही हमें यहाँ पे बेसन लेना है। तो यहाँ पे मैंने 1 कप बेसन लिया है। तो अब एक पैन को गरम करेंगे और उसमें डालेंगे घी। 1 कप घी में मैंने हाफ कप घी हल्दी भूनने में डाला था और हाफ कप अभी मैं यूज़ कर रही हूँ। और जैसे घी मेल्ट हो जाए इसमें डालेंगे बेसन और बेसन को मीडियम फ्लेम पे तकरीबन 10 मिनट भूनें। बेसन को भूनने में मुझे तकरीबन 15 मिनट का टाइम लगा है और अब इसका कलर भी चेंज हो गया है और इसकी खुशबू पूरे घर में फैल गई है। तो इसी टाइम इसमें डालेंगे पिसे हुए बादाम और बादाम डालने के बाद भी 1 मिनट तक भून लें। और अब इसमें जो पिसी हुई हल्दी को भून के रखा था वो भी इसी कढ़ाई में ऐड कर लें। और जिस कढ़ाई में हमने हल्दी को भून के रखा था उसी कढ़ाई में डालेंगे 1 कप गुड़। जितना हमने बादाम और बेसन लिया है उतना ही यहाँ पे गुड़ भी डालना है। गुड़ अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो थोड़ा सा बढ़ा भी ले, लेकिन 1 कप कंपलसरी है। और साथ ही डालें हाफ कप पानी और इसे अच्छे से मिक्स करके गुड़ को मेल्ट होने दें। जैसे गुड़ मेल्ट हो जाए इसमें एक बॉयल आने दें और बॉयल आने के बाद इसमें डालें 1 छोटी चम्मच इलायची के पाउडर और ये मिक्सचर इसमें डाल करके अच्छे से मिक्स कर लें। हो सके तो फ्लेम को ऑफ कर लें या बिल्कुल स्लो रखें। और इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छे तरह से मिक्स कर लें और वापस फ्लेम को ऑन करके इसे लगभग 5 से 10 मिनट और पकाएं। तकरीबन 5 से 7 मिनट भूनने के बाद ये इस तरह से जमने लगा है, तो इसे किसी प्लेट में निकाल लेंगे और इसे पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। और इसे किसी एयर टाइट डब्बे में भर करके आप लगभग 1 महीने तक खा सकते हैं। ये खराब नहीं होगा। इसे एक बार ही थोड़ा ज़्यादा बना ले तो इसे पूरी सर्दी खा सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे इसे मिठाई के जैसे नहीं खाने, नॉर्मल हलवा जैसे खाते हैं वैसे नहीं खाना है। बस 1 से 2 चम्मच ही खाना है और इसके बाद गर्म पानी या गर्म दूध पिए। इसे बच्चे, बड़े, बूढ़े सभी खा सकते हैं। पूरी सर्दी आप सर्दी से बचे रहेंगे। आई होप कि ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और साथ में लगे बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें, जिससे मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगी।